जगदलपुर बस्तर में मानसून ने दस्तक दे दी है। पिछले 3 दिनों से यहां बारिश हो रही है। मानसून के आने से लोगों को गर्मी से निजात मिली है, लेकिन पहली ही बारिश में यहां के लोगों का हाल बेहाल हो गया है। आलम यह है कि बारिश के पानी का निकासी नहीं होने के कारण इलाके में पानी भर जा रहा है, जिससे बारिश और नाले का गंदा पानी लोगों के घरों में घुस जाता है। इस परेशानी से बचने के लिए लोगों ने अपने घर के गेट पर 4 फीट की दीवार बना दी है, ताकि गंदा पानी घर में ना घुसे। वहीं लोगों का कहना है कि गंदा पानी घर में घुसने और पानी जमा होने से कई तरह की बीमारियां फैलने का डर बना रहता है। सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि मामले की शिकायत कई बार नगर निगम के अधिकारियों से की गई, लेकिन किसी ने सुध तक नहीं ली। ऐसे में नगर निगम को समय रहते पानी की निकासी की व्यवस्था करनी चाहिए, नहीं तो अभी तो मानसून ने दस्तक दी है, लेकिन जब मानसून पूरी तरीके से आएगा तो हालात और भी बदतर हो सकते हैं। अभी आप जो देख रहे हैं, घरों के आगे लोग अपने चौखट के सामने 2 फीट या 3 फीट का वॉल खड़ा कर दिए हैं। इसकी वजह है कि बारिश में यहाँ पे पानी कम से कम 3 फीट तक पानी भर जाता है। 2 फीट या 3 फीट का अपने घरों के आगे वॉल बनाया है, ताकि बारिश में जो जल भराव की स्थिति बनती है वो घरों के अंदर ना आए। इस संबंध में लगातार ये पानी पिछले 4 वर्षों से भर रहा है, और इससे पहले भी पूर्व विधायक और जो निगम के सक्षम अधिकारी है उनको सभी से अवगत कराया है। कई बार उन्होंने इनका अवलोकन किया है, लेकिन अभी तक कोई उचित व्यवस्था